मेरा नाम डॉक्टर फहीम बेग है और मैं जाफराबाद इलाके से आपसे बात कर रहा हूं और इस इलाके को बसने में जिन लोगों ने यहां आकर 1950 60 के आसपास यहां पे लोग इकट्ठे होते रहे जब ये जंगल हुआ करता था यहां लोगों ने आकर अपनी ज़िंदगी बसाने के लिए कोशिशें की और थोड़ा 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 करके यूपी से बिहार से उत्तर प्रदेश से लोग आए और 50 सालों में ये इलाका जो है आज बहुत घनी आबादी वाला हो गया है जहाँ पर आप देखेंगे कि चलना भी आपको बड़ा मुश्किल हो जाएगा लोग से लोग टकराते हैं ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो गया है और जिस मकान में पाँच लोगों को रहना चाहिए वहाँ पच्चीस लोग रह रहे हैं हमारा मुस्लिम कॉलोनी में रहना बहुत बड़ी हमारी मजबूरी है क्योंकि हम अगर मुस्लिम कॉलोनी के बाहर रहते हैं तो हम उसमें महफूज नहीं हैं क्योंकि मुस्लिम कॉलोनी के बाद जितने भी एरियाज हैं जहाँ कहीं भी हम बाहर जाते हैं तो वहाँ में जब निकलते हैं तो लोग हमें ऑकवर्ड नज़रों से देखते हैं और ट्रीट भी हमें ऑकवर्ड तरीके से किया जाता है हमारे बच्चे इस छोटी सी लोकेलिटी में ही महदूद रह जाती है उनकी सोच महदूद रह जाती है उनकी तालीम महदूद रह जाती है तो ये सवाल उठता है कि लोग क्यों यहाँ से जाना नहीं चाहते लोगों को क्या लगता है क्यों वो यहाँ इकट्ठे हैं क्यों वो गेटो बना के रह रहे हैं क्यों वो ग्रुप्स में रह रहे हैं और इस इलाके से इतनी मोहब्बत क्यों है तो उसके पे सवाल ये आता है कि ये सस्ता है यहाँ रोज़गार के लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है और दूसरा लोग यहाँ सुरक्षित हैं गारमेंट का बहुत बड़ा काम है यहाँ पर गारमेंट गारमेंट्स का इतना बड़ा काम है कि पूरे ऑल ओवर इंडिया हमारी सप्लाई है, है जाके डी तमाम तो लोगों को यहाँ रोज़गार मिलता है ये हर आदमी जो तो यहाँ का रहने वाला है वो यहीं रहना पसंद करता है वो कहीं और जाना ही पसंद नहीं करता इसलिए कहीं तमाम की फैसिलिटी है मुस्लिम आबादी है हमारे हमें नमाज की पूरी सहूलत मिलती है जिस तरीके से माहौल आजकल का बन रहा है तो इस वजह से भी शायद ऑफ सेफ्टी एंड सिक्योरिटी इस वजह से भी मुसलमान अपने इलाके को छोड़कर बाहर नहीं जाना चाहते वो तो सोचते हैं कि माइनोरिटीज़ में है तो हम इकट्ठा होकर के एक साथ रहेंगे तो बेहतर रहेगा चलो हमारे आस पास की लोकलिटीज़ देखिए आप लोग कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं और हम वहीं के वहीं हैं वहीं पैदा होते हैं और वहीं मर जाते हैं एक छोटे से एरिए में